अरे मीना क्या कर रही हो? राहुल मैं कबूतर के लिए घर बना रही हूँ। देखो कैसे नीचे बैठा है बेचारा। अरे मीना मेरी जान तुम इतना मेहनत क्यों कर रही हो? चलो अब मैं कबूतर के लिए घर बना देता हूँ। सबसे पहले इन लकड़ियों को ले चलना है और फिर इसको अच्छे से छील कर इसका पटरा बनाना पड़ेगा। तो चलो यार जल्दी जल्दी पटरे निकाल लेता हूँ। अरे राहुल मैं भी तुम्हारी थोड़ी मदद कर देती हूँ। चलो अच्छा है थोड़ी जल्दी घर बन जाएगा। पटरे तो निकल चुके हैं, चलो अब मैं इसको जल्दी से छील लेता हूँ। अरे राहुल लाओ मैं छील देती हूँ, तुम दूसरा काम कर लो। लेकिन 1 मिनट ये तो छिल ही नहीं रहा है। अरे मीना ये तुम्हारी बस की बात नहीं।